टू माय चैनल धमाका जंक्शन। होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। और आज की वीडियो स्पेशली बनाई गई है न्यूबॉर्न बेबीज़ के लिए, टॉडलर के लिए एंड प्रेग्नेंट लेडी के लिए। बेसिकली जैसे आपको पता है कि आजकल हो रही है बहुत ज़्यादा ठंड और ऐसे वेदर में कोल्ड एंड कफ तो बहुत नॉर्मल है, बट हम रेगुलर प्रेग्नेंट लेडी जो हमारी है वो रेगुलर कोई दवाई नहीं ले सकती और डॉक्टर खुद से भी कोई दवाई इस टाइम में रिकमेंड नहीं करते हैं। न्यूबॉर्न बेबी को भी हम बार बार या फिर पर डे हम उसे दवाई नहीं दे सकते, टॉडलर्स को हम नहीं दे सकते, बहुत हार्मफुल होती है ये दवाइयाँ हमारे लिए भी। तो हम इसके लिए एक बेसिकली एक रेमेडी आज करेंगे जो कि हमारी प्रेग्नेंट लेडी, टॉडलर्स एंड न्यूबॉर्न्स को हम इजीली यूज़ कर सकते हैं। और इसको बनाने के लिए हमें लगेंगे ओनली 5 मिनट्स। तो फिर सबसे पहले वीडियो देखिए और आप लोग भी इसे ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको दवाइयाँ खाना पसंद नहीं है तो ये बहुत हेल्पफुल है। सबसे पहले हमें तवा गरम करना है। तवा गरम करने के बाद हम इसमें ऐड ऑन करेंगे नमक और 2 चम्मच अजवाइन मैंने डाली है। 4 से 5 कली मैं लौंग की डाल रही हूँ और 2 लहसुन मैंने ली थी, उन्हें चॉप करके मैं इसमें डालूंगी। आप चाहो तो साबुत भी डाल सकते हो और इन्हें हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे ताकि एक्टिवेट होते हैं। हमें दूसरी साइड अपने लिए एक लेना है कॉटन का कपड़ा। मैंने हैंकी लिया, आप चाहें तो कोई अदर कोई क्लॉथ ले लीजिए। और ये देखिए मेरे जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो एक्टिव हो चुके हैं। दैट मीन्स इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और जो मेरी लहसुन थी वो लाइट ब्राउन कलर की हो चुकी है। दैट मीन्स जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैंने इसमें डाले थे वो सारे एक्टिवेट हो चुके हैं। अब हम पैन बंद करके इनको अपने कॉटन के कपड़े में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसको पोटली बना लेंगे। बेसिकली उस पोटली को कुछ वो इस टाइप की पोटली दिखनी चाहिए हमारी। पोटली बनाने के बाद आपको कुछ इस तरह से यूज़ करना है इसे। कुछ इस तरह से आपको इस पोटली को स्मेल करते रहना है। और अगर आपकी किड्स को ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है कफ की तो आप उसको इससे जो मतलब जब ये गर्म रहती है पोटली तो इससे सिकाई कीजिए उसकी चेस्ट की। उसको कफ एंड कोल्ड में बहुत रिलीफ मिलेगा। उतना ही यूज़ करना जितना वो सहन कर सके। आप टच करके देखिए और सोते टाइम इस पोटली को आप बच्चे के आसपास रख सकते हैं। इससे ये होगा कि उसकी नोज़ नहीं लॉक होगी। कोल्ड एंड कफ के टाइम पे बेबीज़ इतना तंग करते हैं, वो रो रहे होते हैं, हमें नहीं समझ आता वो क्यों रो रहे हैं। उनको ब्रीदिंग इश्यू होता है। हमारी जो प्रेग्नेंट लेडी होती है वो रेगुलर डॉक्टर भी उन्हें दवाई खाने के लिए अवॉइड करते हैं। तो ये एक बेस्ट रेमेडी है, इसे कोई भी यूज़ कर सकता है। आप लोग भी इसे मस्ट ट्राई कीजिए। और दूसरी चीज़, अगर ये जो पोटली हमने इंग्रेडिएंट्स बताए हैं इसके जो इंग्रेडिएंट्स है वो इनएक्टिव हो जाते हैं तो आप उसे खोल के दोबारा गर्म करके दोबारा पोटली बना के रीयूज़ कर सकते हो। अगर आपको आज की रेमेडी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।